Welcome back again, sir. Thanks, sir. Have a good day. Welcome back again, sir. Thanks, sir. Have a good day. जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल अतुल टेक बाजार में। दोस्तों iOS 14 रिलीज़ हो चुका है और यहाँ पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स भी रिलीज़ हुए थे। बट सबसे अच्छा जो इंपॉर्टेंट फीचर था, जब आप चार्जिंग पिन जो है पिन इन करते थे तो यहाँ पे एक साउंड इफेक्ट देखने को मिलता था और आउट करने के बाद भी एक साउंड इफेक्ट देखने को मिलता था। तो यहाँ पे दोस्तों अब ये जो फीचर है आप एंड्रॉयड के किसी भी डिवाइस में यूज़ कर पाओगे। ये Realme 5 है और इसमें मैं यहाँ पे ये फीचर यूज़ करके आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों कैसे करना है मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर से अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो यहाँ पे दोस्तों एक ऐप आपको दिख रही होगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी सेम यही ऐप आपको देखने को मिल जाएगी। वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का यूज़र इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। आपको जो लेफ्ट साइड में टॉप पे 3 डॉट्स दिख रहे हैं वहाँ पे टैप करना है और सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको साउंड पे टैप कर देना है। साउंड पे टैप करने के बाद आपको सबसे नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपको दिखेगा कनेक्शन साउंड सेटिंग। यहाँ पे आपको टैप कर देना है। टैप करने के बाद आपको 2 ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, प्लग इन साउंड का और अनप्लग साउंड का। तो यहाँ पे आपको बाय डिफ़ॉल्ट साउंड भी सिलेक्ट करे मिलेंगे और आप चाहो तो अपनी कोई भी रिंगटोन्स वगैरह यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो प्लग इन और प्लग आउट के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों आप जैसे देख सकते हो मैंने यहाँ पे गुड डे और वेलकम वाला साउंड यहाँ पे सिलेक्ट करा है, वो भी मैंने खुद की वॉइस में। तो वैसे आप अपनी खुद की वॉइस में भी सिलेक्ट कर सकते हो या फिर कोई फ़नी साउंड। और जैसे ही आप सिलेक्ट करोगे बस प्रोसेस पूरी हो जाती है। अब आप देख सकते हो जैसे ही आप प्लग इन करोगे तो यहाँ पे आपको एक साउंड इफेक्ट सुनने को मिल जाएगा और जैसे ही आप प्लग आउट करोगे यहाँ पे आपको एक साउंड इफेक्ट सुनने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप फनी साउंड रिकॉर्ड कर सकते हो। जैसे आप कुछ भी फनी यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकते हो। जैसे ही आप फ़ोन चार्जिंग पे लगाओगे साउंड इफेक्ट और चार्जिंग निकालोगे तो यहाँ पे साउंड इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो काफ़ी अच्छा और यूज़फुल यहाँ पे सॉफ्टवेयर है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, फटाफट से डाउनलोड करिए और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा ये सॉफ्टवेयर आपको कैसा लगा। और ये सॉफ्टवेयर दोस्तों सभी मोबाइल में एप्लीकेबल हो जाएगा, एंड्रॉयड मोबाइल में। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों बोलते रहिए वंदे मातरम।